जिस चीज़ का था इंतज़ार वो आ गई है। चलो नीचे चल के उसे रिसीव कर लेते हैं। ये फ्रिज है जो कि हमने कल बुक की थी और अल्हम्दुलिल्लाह वो घर आ चुकी है। बस अब इसे ऊपर लेके जाएँगे। पहली सीढ़ी चढ़ चुके हैं और आहिस्ता-आहिस्ता ऊपर पहुँच गई। माशाल्लाह देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। अल्लाह ताला हमें बरतना नसीब अता फ़रमाए, आमीन। और बस अल्लाह ताला सबकी दुआओं को कबूल करता है। वक़्त पर ज़रूरत पर ही आपको वो चीज़ अता फ़रमाता है जो आपके लिए ज़रूरी होती है। बेशक वो 70 गुना ज़्यादा माँ से मोहब्बत करता है हमसे, तो हमारी माँ इतना मोहब्बत करती है तो अल्लाह हमसे कितनी मोहब्बत करता होगा। फ़िलहाल मैंने ये लगा दिया है और देखें माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही है। अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए हर हाल में। और बस